आज मैं यहाँ रोज़ प्लांट की रिपोर्टिंग कर रही हूँ। पॉटिंग मिक्सचर में मैंने यहाँ रेड सॉइल, काउडंग कंपोस्ट, राइसस, ऐश, एप्सम साल्ट, सीवीड एंड नीम खली लिया है, जिसमें सारे एसेंशियल्स लाइक एनपीके, कैल्शियम, आयरन, जिंक, मैग्नीशियम एंड सल्फर के साथ नीम खली है जो नेचुरल पेस्टिसाइड का काम करता है। और मैंने रूट बॉल को डिस्टर्ब नहीं किया है, अच्छे से पानी दिया है एंड इट्स डन। हैप्पी गार्डनिंग।